देखो ये लड़का बेड पर मूत देता है। अब ये पत्नी से बचने के लिए अपना दिमाग लगाता है और बच्चे को इस सुसु के पास लिटा देता है। अब जैसे ही कमरे में मम्मी आती है तो बच्चे को सुसु के ऊपर देखकर इसको बहुत डांटती है। बच्चा जैसे ही साइड में देखता है तो पापा की पेंट गीली होती है। अब छोटे बच्चे को समझ आ जाता है कि ये पापा की चालाकी है। अब ये छोटा बच्चा बदला लेने के लिए बेड पर पोटी कर देता है और अपने पापा को इसके ऊपर पलट देता है और खुद जल्दी से इधर साइड में लेट जाता है। अब जैसे ही इसकी पत्नी यहाँ आती है तो इस हालत में देखकर इसको बुरा भला सुनाती है। माता जी के लिए लाइक करें।